जी माशाल्लाह पाकिस्तान की खूबसूरत बकरियां लेके आ चुके हैं मेरा भी टेडी बर्बरी और बरा नस्ल की 13 बकरियां हैं मेरा भी और एक बकरा है माशाल्लाह। बकरियां भी आपको चेक कराता हूँ। ये बकरा आपको फाइनल दूंगा 60,000 रुपये का। अगर ये टेडी बकरियों की लाड आप पूरी लेंगे ये 24,000 के हिसाब से लगा दूंगा मेरा भी। आप चेक करें बिल्कुल खूबसूरत चीज़ें और सारी खड़े खाना वाली टेडी बर्बरी और बरा नस्ल की। बाकी वीडियो पसंद आए लाइक शेयर कमेंट्स करें। जितना जल्दी रब्ता करेंगे तो ये लाड आपको मिल जाएगी। 8 बकरियां गब्बन है और बाकी सारी क्रॉस हो चुकी है।